हाय ब्रियन, देखिए ये है और फर्नीचर में लगता है। ये क्या चीज़ है? ये कहाँ लगता है मैं बताऊंगा। अदर ये जैसे ये देखो, ये ठेसी है, पुश होता है। और इसमें क्या रहता है कि अगर मान लो ऊपर का, जैसे ये हमारा महलिए का डोर है, दरवाजा है ऊपर वाला, तो अगर इसमें सॉफ्ट क्लोज हाइड्रोलिक अपने नहीं लगाते हैं तो ये वाला अपने को लगाना बहुत ज़रूरी रहता है, क्योंकि बंद होता है तो आवाज़ नहीं करता। अभी बंद करेंगे, सादा हाइड्रोलिक रहेगा तो धड़ाम से आवाज़ आता है। अगर ये सादा नहीं रहेगा, सॉफ्ट क्लोज रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है। ऑलरेडी मैं यहाँ देखिए सॉफ्ट क्लोज लगाया हूँ मैं, और दिखाता हूँ मैं। जैसे ये वाला है, और देखिए ये आराम से ओपन हो जा रहा है, और इसको ऐसे बंद करेंगे ना तो ऑटोमेटिक ये खींच के फिर बंद कर लेगा। ये सॉफ्ट क्लोज है। और अपना जो सादा रहता है, सादा वाले में क्या ये वाला लगाना बहुत जरूरी रहता है, क्योंकि नहीं लगाएंगे तो फिर आवाज़ करेगा। तो चलिए वीडियो में बने रहिए। देखिए हाइड्रोलिक था नहीं, और मैं ऑलरेडी एक में ये लगा दिया हूँ। इसमें देखो आराम से ये बंद हो जा रहा है अभी जैसे है। देखिए ये 10 किलो का है, तो इसमें आराम से लग जा रहा है। और ये अब यहाँ पे ये वाला पहले हम फिटिंग वगैरह सब निकाल लेते हैं। देखिए कहाँ चढ़ लगा रहे, बहुत दिक्कत होता है, लेकिन चलेगा, कोई नहीं। और इसका जो ईटिंग फिटिंग है सब पहले कर लेते हैं। ये वाला देखिए, एक पहले इसमें नट बोल्ट वगैरह लगा लेते हैं। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, बने रहिए वीडियो के साथ में। मैं उधर देख भी नहीं पाऊंगा क्योंकि सर से पकड़ा हूँ मैं देता हूँ। तो ये वाला हो गया पट्टी। आगे से 8 mm 10 mm जितना छोड़ देना चाहिए, तो ये मैं छोड़ दिया। और इसका मेजरमेंट साढ़े 9 पे लगा देना है। एक हो गया अपना 9:30। यहाँ से काट कोना से मार्किंग मार देंगे। ये हो गया। चलो ये वाला लग गया। एक देखिए एक साइड का तो मैं लगा दिया हूँ, ये अभी रुक नहीं रहा है। अब दूसरी साइड का भी लगा देते हैं।
वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव यू ऑल, जय हिंद।